आज मैं ट्रेन की पटरी के किनारे से जा रहा था और तभी वहां से एक ट्रेन गुजरी, जिसे देखकर मेरे दिमाग में एक आइडिया आया। मैंने दो गियर मोटर के टायर लगाकर उनको एक कार्डबोर्ड के नीचे लगा दी और फिर एक बैटरी इसके ऊपर की तरफ लगाकर दो खाली इंजेक्शन लिए और उनको इसके ऊपर की तरफ खड़े कर दिए। इसके बाद ट्रेन के इंजन की कंप्लीट बॉडी बनाकर उसको इसके ऊपर की तरफ लगा दिया। इसके बाद एक स्विच लेकर उसको इसके साइड में लगा दिया। अब बनकर रेडी है ये हमारा देसी ट्रेन का इंजन, जिसको ऑन करते ही इसके टायर घूमने लगे और इसे जमीन पर छोड़ते ही ये काफी तेज दौड़ने लगा।